الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا اور جب ہم نے پکڑا پختہ وعدہ بنی اسرائیل سے لا تعبدون الا اللہ نہیں تم عبادت کرو گے مگر اللہ کی وبالوالدین احسانا اور والدین کے ساتھ احسان کرنا ہے اللہ رب العالمین نے بنی اسرائیل سے جو وعدے لیے ان میں یہ وعدہ بھی موجود تھا کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے اللہ کی عبادت اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کریں گے اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے سب سے اہم چیز تمام رسول جس کی دعوت دیتے آئے ہیں وہ عبادت میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا ہے ایک اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرنی ہے تمام انبیاء کرام علیہم السلام نے اسی بات کی دعوت دی ہے اسی بات سے اپنی دعوت کا آغاز کیا ہے لا الہ الا اللہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اسی سے اپنی دعوت کا آغاز کیا ہے اسی پر اپنی دعوت کا
اختتام کیا ہے، یہی تمام انبیاء کرام علیہم السلام کی دعوت کا خلاصہ ہے، اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کی جائے۔ قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے پچھلے انبیاء علیہم السلام کے جو قصے بیان کیے ہیں اور انہوں نے اپنی اپنی قوم کو جو جو دعوت دی ہے، اللہ رب العالمین نے مختصر انداز میں اس کا ذکر فرمایا ہے ایک دو جملوں میں۔ تو جہاں بھی اللہ رب العالمین پرانے انبیاء کرام علیہم السلام کا ان کی قوموں کے ساتھ ذکر فرماتے ہیں اور نبیوں کی دعوت کا خلاصہ بیان فرماتے ہیں، تو وہاں جگہ جگہ آپ کو یہی ملے گا، وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُ، ہم نے قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو بھیجا، حضرت ہود علیہ السلام نے کہا اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُ، نہیں ہے تمہارے لیے کوئی معبود برحق اللہ کے علاوہ۔ وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُ، وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُ۔ آپ کو تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی دعوت جہاں اللہ نے اختصار کے ساتھ بیان فرمائی ہے وہ انہی الفاظ کے ساتھ ملے گی، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیر۔ حضرت نوح علیہ السلام کے حوالے سے آٹھویں پارے میں، لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیر۔ تو ہر نبی کی دعوت کا خلاصہ انہی الفاظ میں ملے گا۔ اسی بات کو اللہ رب العالمین نے سورہ انبیاء جو سترویں پارے کی پہلی سورت ہے، اس کے اندر اللہ رب العالمین نے اس انداز سے بیان فرمایا ہے، وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ سے پہلے کوئی رسول نہیں بھیجا مگر ہم نے اس رسول کو یہی وحی کی تھی، لا الہ الا انا، کہ میرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، فاعبدون، بس میری ہی عبادت کرو۔ گویا کہ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں کہ جتنے نبی بھی آئے ہر نبی کی دعوت کا خلاصہ یہی تھا، لا الہ الا انا، کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، فاعبدون، بس اللہ ہی کی عبادت کی جائے اور کسی کی عبادت نہ کی جائے۔ سورہ نحل میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، ہم نے ہر امت کے اندر رسول بھیجا اور ان کی دعوت کیا تھی، أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرو اور شرک سے بچو، طاغوت سے بچو، طاغوت سے مراد شرک ہے۔ تو یہ توحید کی دعوت، شرک کا رد، یہ تمام نبیوں کی دعوت کا خلاصہ ہے۔ اللہ رب العالمین نے بنی اسرائیل سے جو وعدے لیے تو ان میں سب سے پہلا وعدہ توحید کا ہے، شرک نہ کرنے کا ہے۔ اور جب ہم نے پکڑا پختہ وعدہ بنی اسرائیل سے، لا تعبدون الا اللہ، کہ نہیں تم عبادت کرو گے مگر اللہ کی، عبادت کے اندر ہر چیز آ جاتی ہے، مخلوق کے جو جو اعمال ہیں اللہ سے متعلق، مخلوق اللہ کی عبادت کرے، اللہ کے سامنے سر جھکائے، اللہ کے سامنے رکوع کرے، سجدہ کرے، تو یہ عبادت ہے، یہ اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہونا چاہیے۔ مخلوق اللہ سے دعا کرے، اللہ رب العالمین سے اپنی حاجتیں مانگے، تو یہ بھی عبادت ہے، یہ عبادت کا مغز ہے، عبادت کی روح ہے کہ دعا کرنا، الدعاء هو العبادة، حدیث مبارکہ ہے، دعا ہی تو عبادت ہے۔ تو اللہ کے علاوہ کسی اور کو مدد کے لیے پکارنا، ایسی مدد جو اللہ کے علاوہ کوئی نہ کر سکے، کسی سے ایسی مدد مانگنا جو کوئی شخص کر سکے، کسی سے کہنا کہ مجھے کوئی رقم دے دو، میری کوئی مدد کر دو، مجھے، میں زمین پہ گر گیا ہوں، مجھے اٹھنے میں میری مدد کرو، تو یہ جائز ہے، یہ تعاون و تعاون علی البر و تقویٰ کے تحت آتا ہے۔ لیکن کسی سے ایسی مدد مانگنا، کسی مخلوق سے، جو مخلوق نہ کر سکے، جو صرف اللہ وحدہ لا شریک کر سکے، تو ایسی مدد اللہ کے علاوہ کسی سے مانگی جائے تو یہ عبادت ہوتی ہے، اللہ کے علاوہ اس کی عبادت ہوتی ہے، کیونکہ دعا سب سے بڑی عبادت ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں، وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، تمہارے رب نے کہا کہ مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کو قبول کروں گا، مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا، اِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي، بے شک وہ لوگ
जो मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं। सैयदखुलून जहन्नम दाखिलीन, वो जहन्नम में जलील होकर दाखिल होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत सुनाई सहाबा किराम को, तुम्हारे रब ने कहा कि मुझे पुकारो, फिर आगे है कि जो लोग मेरी इबादत से तकब्बुर करते। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम के सामने ये आयत पेश की और आपने फरमाया कि ऐ मेरे सहाबा, देखो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत में दुआ को इबादत करार दी है। आयत के शुरू में अल्लाह फरमाते हैं कि मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी पुकार को सुनूंगा। और आयत के आखिर में अल्लाह फरमाते हैं जो लोग मेरी इबादत से तकब्बुर करें, यानी यहाँ इबादत से मुराद दुआ है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद दुआ को इबादत करार दिया है। तो ये आयत करीमा पेश करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सहाबा किराम से कि दुआ हु वल इबादत, दुआ ही तो इबादत होती है। तो अल्लाह के अलावा किसी को, किसी से दुआ मांगना, कोई ऐसी हाजत मांगना जो अल्लाह वहदहु ला शरीक कर सके, तो अल्लाह के अलावा किसी से मांगा जाए तो ये उसकी इबादत है, तो ये शिर्क है, शिर्क अकबर है अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा किसी और पर भरोसा करना, किसी और पर इतमाद करना, किसी और पर तवक्कुल करना, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा किसी और से डरना, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा किसी और के लिए ज़िबा करना, किसी और के लिए कसम खाना, तो वो तमाम काम जो इबादत के अंदर आते हैं। अल्लाह के अलावा किसी और के नाम की नजर व नियाज, किसी और के नाम पर किसी जानवर को ज़िबा करना, किसी और की नियाज निकालना, तो ये सब चीज़ें इबादत के अंदर आती हैं। तो बनी इसराइल से जो वादे लिए गए उनके अंदर सबसे पहले जिस चीज़ का जिक्र है, ला ताबुदून इल्लल्लाह, तुम अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करोगे। वबिल वालिदैन इहसाना, और वालिदैन के साथ एहसान करना है। तो वालिदैन के साथ एहसान, इसका जिक्र कुरान करीम में बहुत ज़्यादा है, जगह जगह है, और अक्सर मकामात पर तौहीद के बाद वालिदैन के साथ एहसान करने का जिक्र मौजूद है। कुरान करीम में कई आयात में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तौहीद के साथ इसका जिक्र फरमाया है, जिससे वालिदैन के साथ हुस्न सलूक या जिसको बिरुल वालिदैन कहते हैं उसकी अहमियत का पता लगता है कि उसकी अहमियत अल्लाह के यहाँ बहुत ज़्यादा है। सूरह निसा के अंदर अल्लाह फरमाते हैं वाबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैअ वबिल वालिदैन इहसाना, अल्लाह की इबादत करो और अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराओ, और वालिदैन के साथ एहसान करो। यहाँ भी अल्लाह की इबादत के बाद वालिदैन के साथ हुस्न सलूक का जिक्र है। और इसी तरह कुरान करीम में कई मकामात पर सूरह अनआम में कुल तआलू अतलु मा हर्रम रब्बुकुम अलैकुम अल्ला तुशरिकू बिही शैअ वबिल वालिदैन इहसाना, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराओ और वालिदैन के साथ एहसान करो। हज़रत लुक्मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए फरमाया या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम ववस्सैनल इंसाना बिवालिदैही इहसाना ववस्सैनल इंसाना बिवालिदैही हमलतु उम्मुहु वहनन अला वहनिन। तो हज़रत लुक्मान ने अपने बेटे को शिर्क से रोका और फिर उसके बाद वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करने का हुक्म दिया। तो कुरान करीम में अहादीस मुबारक में जगह जगह तौहीद के हुक्म के बाद जो सबसे अहम हुक्म है, या शिर्क से रोकने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वालिदैन के नाफरमानी से मना फरमाया है। ये गोया कि शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह वालिदैन के नाफरमानी या हुकूकुल वालिदैन है। और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक, बिरुल वालिदैन, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना, गोया कि ये तौहीद के बाद एक बहुत बड़ा अमल है कि वालिदैन के साथ हुस्न सलूक किया जाए। असल में जब कोई अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करता है, दर हकीकत वो वालिदैन के जो एहसानात हैं वो उनका शुक्रिया अदा कर रहा होता है। और जब कोई शख्स वालिदैन के एहसानात का शुक्रिया अदा करे वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करके, जब कोई बंदा मखलूक के एहसानात का शुक्रिया अदा करे तो वो फिर खालिक के एहसानात का भी शुक्रिया अदा करेगा, और खालिक के एहसानात का शुक्रिया उसका नाम इबादत है। तो जो शख्स मखलूक का शुक्रिया अदा करता है वो खालिक का भी बिलौला शुक्रिया अदा करेगा, जो मखलूक का शुक्रिया अदा नहीं करेगा मखलूक के एहसानात का, तो वो खालिक के एहसानात का शुक्रिया कैसे अदा करेगा। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मल्लम यशकुरिन नासा लम यशकुरिल्लाह, जो लोगों का शुक्र अदा ना करे तो वो अल्लाह का शुक्र भी अदा नहीं करता। तो जो लोगों का शुक्र अदा करेगा तो वो अल्लाह का शुक्र अदा करेगा। और लोगों में से सबसे बड़ा एहसान अल्लाह और रसूल के बाद, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र इसलिए नहीं है कि वो
असल में अल्लाह का हुक्म ही होता है। तो वालिदैन का एहसान सबसे बड़ा है इंसान के मुतालिकीन में, तो वालिदैन का शुक्रिया अदा करना, इससे इंसान को अल्लाह का शुक्रिया अदा करने की आदत पड़ती है, और जो इंसान वालिदैन का शुक्रिया अदा करता है वो अल्लाह का शुक्रिया भी अदा करता है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहाँ वालिदैन का शुक्रिया अदा करने का और वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक का हुक्म दिया, तो वहाँ फरमाया ववस्तैना अल-इंसान बिवालिदैही हमलतहु उम्मुहु वहनन अला वहन वफिसालुहु फी आमैन अन इश्कुर ली वली वालिदैक। बड़ा ही अजीब अंदाज है सूरह लुकमान के अंदर कि हमने इंसान को उसके वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक करने की वसीयत की। वसीयत बहुत अहम, खास नसीहत को कहते हैं। हमने इंसान को वसीयत की कि वो अपने वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक करे, फिर अल्लाह ने फरमाया कि क्यों करे, क्योंकि वालिदैन ने, खास तौर पे वालिदा ने, हमलत उम्मुहु वहनन अला वहन, कमजोरी तकलीफ पर तकलीफ उठाकर वालिदा ने उसको बतौर हमल अपने पेट में रखा और फिर उसको तकलीफ के साथ जन्म दिया। और फिसालुहु फी आमैन, फिर 2 साल उसको दूध पिलाया। तो फरमाया अनिश्कुरली वली वालिदैक, ये वालिदैन के एहसानात हैं तुम्हारे ऊपर, अब तुम्हारी जिम्मेदारी ये बनती है अनिश्कुरली वली वालिदैक कि मेरा शुक्रिया अदा करो और वालिदैन का शुक्रिया अदा करो। आप हैरान होंगे कि अल्लाह ताला वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक का हुक्म दे रहे हैं, तो उसके बाद अल्फाज ये होने चाहिए थे कि अपने वालिदैन का शुक्रिया अदा करो। अल्लाह ये फरमाते हैं कि मेरा शुक्रिया अदा करो और वालिदैन का शुक्रिया अदा करो। गोया के इस आयत करीमा के अंदर इशारा है कि जो बंदा वालिदैन का शुक्रिया अदा करता है, दर हकीकत वही अल्लाह का शुक्रिया अदा करता है। अनिश्कुर ली वली वालिदैक, फिर गोया के इसके अंदर ये इशारा भी मौजूद है कि जिस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन के एहसानात सबसे ज्यादा हैं बतौर खालिक, तो मुकाबला नहीं हो सकता, और हम बतौर इबादत, बतौर इंसान इबादत करके अल्लाह का शुक्रिया अदा करते हैं अल्लाह के सामने सर झुकाकर और अल्लाह के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजार कर, जो गोया के हमारी इबादत है और हमारी तरफ से अल्लाह का शुक्रिया है। तो जो बंदा ये काम करता है, अल्लाह की इबादत करता है, अल्लाह का शुक्रिया अदा करता है, तो वो इंसानों का और सबसे पहले वालिदैन का शुक्रिया क्यों नहीं अदा करेगा। तो उसको वालिदैन का शुक्रिया अदा करना चाहिए और फिर वालिदैन के बाद दर्जा बदरजा हर एक का उसे शुक्रिया अदा करना है जिस जिसके उस पर एहसान आते। जी, वो तो इसी आयत में ही यानी वालिदैन के साथ एहसान करना है, करीबी रिश्तेदारों के साथ एहसान करना है, यतीमों के साथ, मसाकीन के साथ, लेकिन सबसे पहले वालिदैन का जिक्र है क्योंकि वालिदैन का हक सबसे मुकद्दम, सबसे फायक है। तो तौहीद के बाद शिर्क के बाद, शिर्क से बचने की जो वादा किया, उसके बाद जो वादा लिया बनी इसराइल से, वो वालिदैन के साथ एहसान का हुक्म है। फिर फरमाया वज़िल क़ुरबा, रिश्तेदारों के साथ, रिश्तेदारों के साथ भी एहसान करना है। तो इस रिश्तेदारों के अंदर इंसान के रिश्तेदार आ जाते हैं, वालिद की तरफ से, वालदा की तरफ से, अपने बहन भाई, तो रिश्तेदार आ जाते हैं, उनके साथ इंसान हुस्ने सलूक करे, और अगर उनको कुछ ज़रूरत है तो इंसान उन पर खर्च भी करे। इंसान ने बाहर खर्च करना है तो बाहर खर्च करने से पहले इंसान की जिम्मेदारी है कि इंसान अपने माँ बाप पर और अपने करीबी रिश्तेदारों पर खर्च करे, उनका हक ज्यादा है, इंसान को उस पर डबल अजर मिलता है। वज़िल क़ुरबा, और करीबी रिश्तेदारों के साथ, कुर्बत वालों के साथ भी हुस्ने सलूक करना है। वल यतामा, और यतीमों के साथ, वल मसाकीनी, और मिस्कीनों के साथ, यतीम जिसका जिसकी बलूगत से पहले उसका वालिद फौत हो जाए उसे यतीम कहते हैं, और मसाकीन, मिस्कीन, फकीर, गरीब, मोहताज के साथ भी हुस्ने सलूक करना है। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वादा लिया बनी इसराइल से। वकूलु लिन्नासि हुस्नन, और कहो लोगों से अच्छी बात, लोगों से अच्छी बात कहो, ये भी अल्लाह ने वादा लिया। इसकी बहुत ज्यादा अहमियत है कि इंसान अच्छी बात कहे, इंसान बुरी बात ना कहे, इंसान लोगों से अच्छा मामला रखे, इंसान लोगों से बुरा मामला ना रखे। क्योंकि जब इंसान किसी से बुरी बात करता है और सख्ती के साथ बात करता है, फहश कलामी करता है, गुस्से के साथ बात करता है, डांटता है किसी को, गालम गलोच करता है, तो सबसे ज्यादा वो शैतान को मौका देता है कि शैतान उसके और उसके भाई के दरमियान आए। सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ताला फरमाते हैं वकुल इबादी यकूलुल्लती हिया अहसन,
اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے بندوں سے کہہ دیں کہ اچھی بات کیا کریں. ان الشیطان ینزغ بینہم, شیطان اختلاف ڈال دیتا ہے ان کے درمیان. کیا تعلق ہے دونوں جملوں کا؟ ایک جملہ یہ ہے کہ اے نبی میرے بندوں سے کہہ دیجئے کہ وہ اچھی بات کہیں, اور دوسرا جملہ ہے شیطان اختلاف ڈال دیتا ہے, یعنی اگر تم بری بات کرو گے تو شیطان اختلاف ڈالے گا, شیطان کو اختلاف ڈالنے کا زیادہ موقع ملے گا. اور اس کا مطلب کیا ہوا کہ اگر تم اچھی بات کہو گے تو شیطان کو اختلاف ڈالنے کا موقع کم ملے گا. تو ہمارا برے طریقے سے کلام کرنے سے, غصے کے ساتھ کلام کرنے سے, اپنے قریبی ہوں یا قریبی نہ ہوں, دور والے ہوں, قریبیوں کے ساتھ زیادہ ان کا زیادہ حق ہے, تو ان کے ساتھ حسن سلوک بھی زیادہ ہونا چاہیے عام لوگوں کی بنسبت, اور ان کے ساتھ بات چیت بھی عام لوگوں کی بنسبت زیادہ اچھے طریقے سے ہونی چاہیے, باقی لوگوں کے ساتھ بھی اچھے طریقے سے ہونی چاہیے. جو جتنا قریبی ہے اس کے ساتھ اتنا ہی حسن سلوک ہوگا, اس کے ساتھ اتنی ہی اچھے طریقے سے بات ہوگی. اب ماں باپ کے ساتھ کتنے اچھے طریقے سے بات کرنی ہے کہ اوف انسان نہیں کہہ سکتا. اسی طرح درجہ بہ درجہ انسان لوگوں کے ساتھ اچھی بات کہے. اگر انسان تمسخر اڑائے گا دوسرے کا, دوسرے کے نام کو بگاڑے گا, اور انسان جو ہے وہ گالم گلوچ کرے گا, برے طریقے سے بات کرے گا, تو پھر شیطان کو دخل اندازی کا موقع ملے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان وہ ہوتا ہے کہ جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے. المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. ہم بعض دفعہ جی کسی انسان کو دوسرے انسان کے ساتھ زیادتی نہیں کرنی چاہیے, کہ کسی انسان کو دوسرے انسان پر ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے, ظلم و زیادتی نہیں کرنی چاہیے. ہم بعض دفعہ بہت برا سمجھتے ہیں کوئی کسی کے ساتھ زیادتی کرے, کوئی کسی پر ہاتھ اٹھائے, لیکن آپ ذرا غور کریں اس حدیث مبارکہ میں ہاتھ کا ذکر بعد میں ہے, لسان کا ذکر پہلے ہے. بعض دفعہ ہم زبان کی بات کو اہمیت نہیں دیتے. مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے. زبان کا زخم ہاتھ کے زخم سے زیادہ تکلیف دہ ہوتا ہے. کہتے ہیں کہ جی تلوار کا زخم بھر جاتا ہے, زبان کا زخم بھرتا نہیں ہے کئی مرتبہ. تو بہرحال مسلمان نام ہی اس شخص کا ہے کہ جس کی زبان سے بھی لوگ محفوظ ہوں اور جس کے ہاتھ سے بھی لوگ محفوظ ہوں. اور جب ہم ملتے ہیں ایک دوسرے سے تو ایک دوسرے کو السلام علیکم کہتے ہیں, گویا کہ ہم دوسرے سے کہتے ہیں کہ تم ہماری زبان سے ہمارے ہاتھ سے تم محفوظ ہو گے, ہم گویا کہ اسے یہ وعدہ دیتے ہیں. تو بہرحال وقولوا للناس حسنا, لوگوں سے اچھی بات کہو, اس کا بھی درجہ بدرجہ حکم ہے. جس کا جتنا بڑا حق ہے, جس کا جتنا تعلق ہے, اس کے ساتھ اتنی اچھے طریقے سے بات ہوگی. جیسے میں نے والدین کی مثال پیش کی, یا ان سے تو انسان اف نہیں کہہ سکتا ان کو. ہمارے ہاں الٹ حساب ہے, لوگوں سے اچھے طریقے سے بات کرتے ہیں اور گھر کے اندر ہمارا اخلاق دیکھنے والا ہوتا ہے. اللہ معاف کرے, والدین کے ساتھ, بچوں کے ساتھ, بیوی کے ساتھ. تو بہرحال سب سے زیادہ ہمارے حسن سلوک کے حقدار, اور سب سے زیادہ ہماری اچھی کلام کے حقدار ہمارے سب سے قریبی لوگ ہیں. جو جتنا قریبی ہے وہ ہمارے اتنے ہی حسن سلوک کا حقدار ہے, اور اتنے ہی اچھے تکلم کا حقدار. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ, اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو. تو دیکھیے نماز اور زکوٰۃ کی کتنی زیادہ اہمیت ہے, کہ نماز اور زکوٰۃ تو آپ سمجھیے کہ بنیادی پلرز ہیں, ستون ہیں باقاعدہ. دین اسلام تمام نبیوں کا دین ہے, شریعت محمدیہ میں بھی نماز و زکوٰۃ کی اہمیت سب سے زیادہ ہے عبادات میں. پچھلی شریعتوں میں بھی نماز و زکوٰۃ کا حکم موجود تھا, ہر شریعت میں نماز و زکوٰۃ کا حکم موجود تھا. یہاں بنی اسرائیل کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, اللہ نے ان سے وعدہ لیا تھا, تو ان سے نماز اور زکوٰۃ کا وعدہ لیا تھا کہ تم نماز قائم کرو گے, زکوٰۃ ادا کرو گے. تو اس سے نماز اور زکوٰۃ کی اہمیت کا پتہ لگتا ہے کہ نماز اور زکوٰۃ پچھلی تمام شریعتوں میں موجود تھی. حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی نماز پڑھتے تھے اور اللہ سے دعا کرتے تھے, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی. یہ جو ہم دعا پڑھتے ہیں یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور میرے بچوں کو نماز کا پابند بنا دے. ربنا وتقبل دعا, اے اللہ تعالیٰ ہماری دعا قبول کر لے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں نماز تھا, نماز کا حکم موجود تھا. تو یہاں بنی اسرائیل کو نماز کا اور زکوٰۃ کا حکم ہے, تو اس سے نماز اور زکوٰۃ کی اہمیت کا پتہ لگتا ہے. اور اس سے یہ بھی پتہ لگتا ہے کہ یہاں جو اللہ نے وعدہ لیا ہے بنی اسرائیل سے, تو یہ نہیں کہ انسان صرف عبادت کرے اللہ کی اور
हुकूकुल्ला का ध्यान करें। हुकूकुल्ला का जिक्र बाद में है, और आप देखिए तौहीद के बाद हुकूकुल इबाद का जिक्र पहले है और फिर हुकूकुल्ला का जिक्र है। तो हुकूकुल इबाद, हुकूकुल्ला के साथ साथ हुकूकुल इबाद की भी बहुत ज़्यादा अहमियत है। सिर्फ हुकूकुल्ला अदा करके इंसान कामयाब नहीं हो सकता, इंसान को हुकूकुल इबाद भी अदा करने चाहिए, और सिर्फ हुकूकुल इबाद से भी कोई शख्स कामयाब नहीं हो सकता। हमारे यहाँ अब लोगों ने तकसीम कर ली है, कुछ लोग समझते हैं कि जी बस हुकूकुल्ला ही सब कुछ है, लोगों के साथ अब नमाज ज़कात उनके बहुत अच्छी हैं, लेकिन लोगों के साथ क्या रवैया है, घर वालों के साथ क्या रवैया है, तो उसमें बिल्कुल ही बहुत उनकी सूरत हाल पतली है। और कुछ लोग हैं कि वो लोगों के साथ उनका रवैया, बोल चाल और लोगों के साथ मामला बहुत अच्छे हैं, लेकिन अल्लाह के साथ उनका कोई रबता नहीं है, कोई ताल्लुक नहीं है, नमाज ज़कात रोज़ा वगैरह की कोई अहमियत नहीं है। देखें, अल्लाह के हुकूक और लोगों के हुकूक में अल्लाह ताला ने एक बात फरमाई है कि अल्लाह अपने हुकूक के बारे में अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह गफूर रहीम है, और अल्लाह ताला जो है वो जो चाहे माफ़ कर सकते हैं। अल्लाह ने फरमाया कि लोगों के हुकूक में मैं दखल अंदाजी नहीं करूँगा, यानी लोगों के हुकूक लोग ही माफ़ करेंगे तो माफ़ होंगे, वरना फिर क़यामत के दिन हमें अपनी नेकियाँ देनी पड़ेंगी या उनके गुनाह लेने पड़ेंगे, वलियाज़ बिल्ला। तो इससे हुकूकुल इबाद की अहमियत का पता लगता है। लेकिन अगर कोई शख्स जो है वो हुकूकुल इबाद ही करता रहे, लोगों के साथ अच्छा मामला रखे, अच्छी बोलचाल रखे लोगों के साथ, लेकिन अल्लाह के साथ वो सही मामला ना रखे, तो ये गोया कि उसने अल्लाह से ज़्यादा लोगों को अहमियत दी। देखिए, एक इंसान अल्लाह के हुकूक अदा करे, अल्लाह के हुकूक अदा करने की कोशिश करे, कमी कोताही हो तो अल्लाह ताला गफूर रहीम है, अल्लाह बख्श देंगे, लेकिन कमी कोताही हो फिर तो अल्लाह बख्शेंगे। लेकिन अगर एक बंदा अल्लाह की परवाह ना करे और अल्लाह से ज़्यादा लोगों की परवाह करे, तो फिर आप बताइए अल्लाह ताला नाराज़ नहीं होंगे? अगर एक इंसान लोगों की परवाह करे और अल्लाह की परवाह ना करे, तो ये बहुत बड़ा जुर्म है। तो हुकूकुल्लाह की अपनी अहमियत है, हुकूकुल इबाद की अपनी अहमियत है। हुकूकुल्लाह की कोशिश करने के साथ कोई कमी कोताही हो जाए, बहुत इम्कान अल्लाह ताला माफ़ कर दें। लोगों में माफ़ी का इम्कान कम है, लेकिन एक बंदा हुकूकुल्लाह को अहमियत ही ना दे, तो फिर बहुत ज़्यादा डर है अल्लाह के गज़ब का और अल्लाह की नाराज़गी का। नमाज का सवाल तो सबसे पहले होना है, हुकूकुल्लाह हो या हुकूकुल इबाद हो, दोनों पर अमल किए बगैर गुजारा नहीं है, दोनों पर इंसान को अमल करने की कोशिश करनी चाहिए हद्दुल इम्कान। तो बहरहाल अल्लाह ने यह वादा लिया बनी इसराइल से, फिर अल्लाह फरमाते हैं सुम्म तवल्लैतुम इल्ला क़लीलन मिनकुम, फिर तुम फिर गए मगर थोड़े तुम में से। अक्सर बनी इसराइल इन वादों से फिर गए, इकरार कर लिया उन्होंने कि हम इस पर अमल करेंगे, लेकिन फिर उन्होंने इस वादे के मुताबिक अमल नहीं किया, थोड़े लोगों ने इस वादे का पास रखा, ज़्यादातर लोग जो हैं वो फिर गए। वह अन तुम मोरिजून, और तुम मुँह मोड़ने वाले थे। وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ, اور جب ہم نے پکڑا تمہارا پختہ وعدہ لا تسفكون دماءكم, نہیں تم بہاؤ گے اپنا خون, ولا تخرجون أنفسكم من دياركم, اور نہ تم نکالو گے اپنے آپ کو اپنے گھروں سے, तुम अकरार, तुम फिर तुमने इकरार किया, वह अन तुम तशहदून, और तुम गवाह थे। अल्लाह ने जो वादे लिए बनी इसराइल से, उनमें वादा ये भी था ला तस्फिकून दिमाअकुम, कि तुम अपना खून नहीं बहाओगे। यहाँ अपना खून बहाने से मुराद अपने भाइयों का खून बहाना, अपने भाइयों का खून बहाना दर हकीकत वो अपना खून बहाना है, अपने जैसे लोगों का खून बहाना वो दर हकीकत अपना ही खून बहाना है, वो दर हकीकत अपना ही नुकसान करना है। तो हमने तुमसे पुख्ता वादा लिया बनी इसराइल कि तुमने अपना खून नहीं बहाना, यानी तुमने किसी को कत्ल नहीं करना, अपने ही जैसे लोगों को कत्ल नहीं करना। वला तुखरिजून अनफुसकुम, और नहीं तुमने निकालना अपने आप को अपने घरों से। कोई अपने आप को अपने घरों से नहीं निकालता, लेकिन कोई अगर अपने अपने जैसे लोगों को उनके घरों से निकाल दे, तो गोया कि वो अपने आप को ही अपने घर से निकाल रहा है, अपना ही नुकसान कर रहा है। तो नहीं तुमने निकालना अपने आप को अपने घरों से। तुम अकरर, तुमने इसका भी इकरार किया कि हम कत्ल नहीं करेंगे एक दूसरे को, हम एक दूसरे को उसके घरों से नहीं निकालेंगे, हम अमन के साथ रहेंगे, कत्ल गारत नहीं करेंगे। तुमने इकरार किया, वह तुम तशद्दुद, और तुम गवाह थे अपने इस वादे पर।
लेकिन फिर तुमने क्या किया, तुम अंतुम हाउलाई तख्तुलून अनफुसकुम, फिर तुम वो लोग हो, तख्तुलून अनफुसकुम के तुम कत्ल करते हो अपने आप को, वतुख्रिजून फरीकम मिनकुम मिन दियारिहिम, और तुम निकालते हो एक फरीक को अपने में से उनके घरों से। तुमने वादा किया था हमसे कि तुम अपना खून नहीं बहाओगे, कत्ल नहीं करोगे, लेकिन तुम कत्ल करते हो अपने आप को, यानी अपने जैसे लोगों को, अपने ही बनी इसराइल के लोगों को तुम कत्ल करते हो। तुमने वादा लिया था, हमने तुमसे वादा लिया था कि तुम किसी को उसके घर से नहीं निकालोगे, तुम अपने ही जैसे लोगों को, अपने ही बनी इसराइल के लोगों को उनके घरों से निकाल देते हो। तज़ाहरून अलैहिम बिल इस्मि वल उदवान, तुम गालिब आते हो उनके ऊपर गुनाह और ज्यादती के साथ, तुम गुनाह और ज्यादती के साथ अपने ही जैसे लोगों पर, अपने ही यहूदियों पर तुम गालिब आ जाते हो। वही तुकुम उसारा तुफादूहुम, और अगर वो आ जाए तुम्हारे पास कैदी बनकर, अगर तुम्हारे ही साथी, तुम्हारे ही बनी इसराइल के लोग अगर तुम्हारे पास कैदी बन के आ जाए, तुफादूहुम, फिर तुम फिदिया दे देते हो उनका। वह हुआ मुहर्रमुन अलैकुम इखराजुहुम, हालांकि हराम था तुम्हारे ऊपर उनका निकालना। यानी मामला ये है कि तुम अपने ही लोगों को कत्ल करते हो, तुम अपने ही लोगों को उनके घरों से निकालते हो। हाँ, जब वो घरों से निकल कर तुमने कत्लो गारत भी की, तुमने उनको घरों से भी निकाला, जब वो कैदी बन गए, फिर तुमने जो है फिदिया देकर उनको छुड़ा भी लिया कि जी वो हमारे ही यहूदी भाई हैं, तुमने उनको फिदिया देकर छुड़ा दिया। हालांकि अल्लाह फरमाते हैं कि तुम्हारा उन्हें उनके घरों से निकालना ही गलत था, तुम्हें उनको घरों से निकालना ही नहीं चाहिए था, ना तुम उनके साथ लड़ाई करते, ना तुम उनको घरों से निकालते कि फिदिया देने की नौबत आती। तुमने उनके साथ लड़ाई भी की, तुमने उनको उनके घरों से निकाला भी, हाँ फिर उसके बाद तुमने उनको फिदिया देकर छुड़ाया भी। मजीद वजाहत करता हूँ अभी। अफतुमिनून अबिबाब अलकिताबी वतकफुरून अबिबाब, क्या बस तुम ईमान लाते हो किताब के बाज़ हिस्से पर और तुम कुफर करते हो किताब के बाज़ हिस्से का। असल में ये जिक्र हो रहा है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको पता मक्का मुकरमा में मबूस हुए, फिर आपने हिजरत फरमाई मदीना मुनवरा की तरफ। जब मदीना मुनवरा में आप तशरीफ़ ले गए तो वहाँ यहूदी कबाइल मौजूद थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से पहले मदीना मुनवरा में, जिसका असल नाम आपके आने से पहले यसरिब था, आपके आने पर उसे मदीना, मदीनतुर रसूल, मदीनतुर नबी का नाम दिया गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर। आपके आने से पहले अंसार जो मदीना के रहने वाले लोग थे, काफिर थे पहले, तो इनके दो बड़े कबाइल थे अंसार के, एक को औस और एक को खजरज कहते। इनके दरमियान लड़ाई थी, कत्लो गारत थी बहुत ज़्यादा, एक दूसरे की शक्ल देखने के रवादार नहीं थे, और इनमें हर वक्त जंगें होती रहती थी। ये असल में दो भाइयों की औलाद है, औस और खजरज, लेकिन इनके अंदर दुश्मनी पैदा हो गई थी। जिस तरह अंसार मुशरिकीन के दो कबाइल थे मदीना मुनव्वरा के अंदर, और वो लड़ते रहते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले, इसी तरह यहूद के तीन कबाइल थे। यहूद थोड़े थे, उनके तीन कबाइल थे, अंसार ज्यादा थे, कसरत में थे, उनके दो कबाइल थे। यहूद के तीन कबाइल, एक का नाम बनू कैनुका, एक का नाम बनू नज़ीर और एक का नाम बनू कुरैज़ा। बनू कैनुका, बनू नज़ीर और बनू कुरैज़ा तीन कबाइल थे। इन तीन कबाइल में से जो बनू कुरैज़ा हैं वो औस के हलीफ थे। वो असल में ये यहूदियों ने एक स्ट्रेटजी बनाई हुई थी कि हम थोड़े हैं तो हमने किसी के साथ मिलकर रहना है और किसी के तआवुन के साथ रहना है। तो बनू कुरैज़ा, ये जो तीसरा कबीला था यहूद का, ये औस के हलीफ थे, और ये जो दो कबीले थे बनू कैनुका और बनू नज़ीर, ये खजरज के हलीफ थे। अब जिस तरह औस और खजरज आपस में लड़ते थे, तो अब ये यहूद भी आपस में लड़ते थे, क्योंकि बनू कुरैज़ा औस के साथ थे और बनू कैनुका और बनू नज़ीर यहूद के कबाइल खजरज के साथ थे। असल में इनके अंदर लड़ाई को भड़काने के अंदर एक बहुत बड़ा किरदार भी यहूदियों का था। यहूदी समझते थे कि हम थोड़े हैं तादाद में, अगर ये बाहमी इतफाक से रहेंगे तो ये हम पे गालिब रहेंगे। इनको हम पर गालिब आने की बजाय इनको आपस में लड़ाते रहो, ये आपस में लड़ते रहेंगे तो फिर ये हमारी तरफ रुख नहीं करेंगे, ये आपस में लड़ लड़ के कमजोर होते रहेंगे। तो यहूद के हमेशा से साजिश ज़हन है। तो
वो इस तरह औस और खजरज को भी लड़ाते थे, लेकिन अब उन्हें अपने हलीफ होने की वजह से एक दूसरे के खिलाफ भी लड़ना पड़ता था। अब वो क्या करते कि वो हलीफ होने की वजह से एक दूसरे के खिलाफ लड़ते तो सही, और जिस तरह औस और खजरज एक दूसरे को कत्ल करते, तो अब औस के अगर औस ने कत्ल किया है खजरज में से किसी को, या खजरज के जो हलीफ थे बनू कैनुका और बनू नजीर में से किसी यहूदी को, तो गोया के औस के जो हलीफ यहूदी कबीला है वो उनको कत्ल करने में शरीक है, क्योंकि वो औस का हलीफ है। और अगर खजरज वालों ने किसी को कत्ल किया है औस वालों में से, या औस के हलीफ यहूदी कत्ल हो गए, तो उसमें उन लोगों को भी हाथ होता था दूसरे लोगों को भी, क्योंकि वो हलीफ थे। तो गोया कि अब ये जो यहूदी हैं ये आपस में एक दूसरे को कत्ल भी करते थे, कत्ल करना पड़ता था इन्हें औस और खजरज को लड़ाने की वजह से, और एक दूसरे को घरों से भी निकालना पड़ता था इस कत्लो गारत में। उनको जो गालिब आ जाता तो फिर वो माले गनीमत और घरों पर कब्जा कर लेता, दूसरे लोगों को वहां से निकलना पड़ता। अब क्या होता कि वो जब कैदी बनते एक दूसरे के मुखालिफ लोगों के पास, अब ये यहूदी अपने यहूदियों को फिरिया देकर छुड़ाने की कोशिश करते हैं, चाहे वापस में दुश्मन ही थे। क्या कहते कहते कि हमारी किताबों में लिखा है कि अगर कोई कैदी बन जाए तो उसका फिदिया देना चाहिए, चाहे वो हमारा मुखालिफ ही क्यों नहीं है, हम उसका फिदिया देकर उसको छुड़ाएंगे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर तुम्हारी किताबों में फदिया देने के हुक्म मौजूद है, तो तुम्हारी किताबों में ये भी तो मौजूद है कि एक दूसरे को लड़ाई नहीं, एक दूसरे से लड़ाई नहीं करनी, एक दूसरे को घरों से निकालना नहीं है। तुम एक दूसरे से लड़ाई भी कर रहे हो, एक दूसरे को कत्ल भी कर रहे हो, एक दूसरे को घरों से निकालने में भी तुम सबब बन रहे हो, तुम एक दूसरे को घरों से भी निकाल रहे हो। यहाँ तो तुम्हें अल्लाह के हुक्म की, अपने किताब के हुक्म की परवाह नहीं है, और जब फदिया देने की बात आती है तो तुम बड़ा नेक बनकर कि जी हमें हमारी किताब में हुक्म है कि हम अपने साथियों का, अपने यहूदियों का फिदिया दें, तो हम फिदिया देकर उन्हें छुड़ा देते हैं, तो वहां तो मैं अल्लाह की किताब पर अमल करना याद आ जाता है। तो अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि जब वो तुम्हारे पास कैदी बनकर आते तो तुम फिदिया देते हो तो रात का नाम लेकर, हालांकि उनको निकालना ही तुम्हारे ऊपर हराम था, अगर तुम उन्हें निकाल दे ना तो फिदिया की जरूरत ही ना पड़ती। तो ये तो तुमने शरीयत को मोम की नाक बनाया हुआ है, जहां दिल किया वहां शरीयत पे अमल कर लिया, और जहां दिल किया वहां छोड़ दिया शरीयत को। तो अल्लाह फरमाते हैं कि क्या तुम बास किताब पर ईमान लाते हो और बास किताब का इनकार करते हो, किताब के कुछ हिस्से पर ईमान लाते हो कुछ हिस्से का इनकार करते हो। तो अल्लाह की किताब, अल्लाह की वही, अल्लाह और रसूल के अहकामात में से बास चीज़ों को मान लेना, बास चीज़ों को छोड़ देना, ये यहूदियाना रवेश है, ये यहूदियों का तर्ज अमल है, यहूद का ये तरीक़ेकार है जिस पर अल्लाह ने उनकी मजम्मत की है। हमारे यहाँ भी कोई फायदे की बात हो तो लोग शरीयत की बात भी कर लेते हैं, लोग कुरान और हदीस की बात भी कर लेते हैं। जब हुक्मरानों को ये कहना होता है जी अवाम को हमारी बात माननी चाहिए, फिर वो वहाँ कुरान और हदीस भी पेश कर देते हैं, कुरान और हदीस में हुक्मरानों की इताअत करने का भी जिक्र मौजूद है। जब मियाँ बीवी में कोई झगड़ा हो तो शोहर भी बीवी को कोई कुरान की आयत और हदीस सुना देता है जी, कुरान करीम में बीवी को जो है ना वो हुक्म है कि शोहर की इताअत करनी चाहिए। भाई कुरान हदीस में तो और भी बड़े अहकाम आते हैं, एक ही हुक्म तो नहीं है। इसी तरह बीवियाँ भी कुरान हदीस सुना देती हैं कि जी खैरुकुम खैरुकुम लि अहली ही, तुम में से सबसे बेहतर वो है जो घर वालों से बेहतर है, अपने घर वालों से सबसे बेहतर है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वालों से सबसे बेहतर है। तो ये जो शरीयत को हम अपने फ़ायदे में इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करने के लिए है कि ये जब हमारी जिम्मेदारी हो तब भी शरीयत आती है। हम क्या कभी किसी शोहर ने किसी बीवी को सुनाया है कि खैरुकुम खैरुकुम लि अहली ही? क्या कभी किसी बीवी ने किसी शोहर को सुनाया है कि फसालिहात कानितातुन हाफिजातुन लिलगैब? नेक औरतें तो वो होती जो फरमा बरदार होती हैं, ये कुरान का हुक्म है। ये शोहर तो बीवी को सुनाता है, बीवी कभी शोहर को नहीं सुनाती, और बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के लिए बेहतरीन है, तो ये बीवी तो शोहर को सुनाती है, ये शोहर कभी बीवी को नहीं सुनाता। तो शरीयत को मोम की नाक नहीं बनाना चाहिए, शरीयत पर पूरे तरीके से अमल आना चाहिए। हाँ इंसान अपने फायदे की चीज़ें भी ले, और जो इंसान के ऊपर जिम्मेदारी है इंसान उस पर भी अमल करने की कोशिश करे, लेकिन इंसान कोशिश करे, बाकी कमी कोताही तो हर इंसान से हो जाती है। शरीयत को पूरी तरह इख्तियार करना चाहिए, अपनी मर्जी की चीज़ें ले ली और मर्जी की चीज़ें छोड़ दी, ये तो एक यहूदियों की रविश है, और ये एक मुनाफिकीन का तरीक़ेकार है। कुरान करीम अल्लाह ने मुनाफिकीन के हवाले से सूरह बकरा के शुरू में अल्लाह ने फरमाया कि मुनाफिकीन का तरीक़ेकार है, कुल्लमा अज़ाअ लहुम मशौ फीही वइज़ा अज़लमा अलैहिम क़ामू, जब कभी रोशनी होती है आसानी होती है तो वो चलना शुरू कर देते हैं, और जब अंधेरा होता है तो रुक जाते हैं। ये मुनाफिकीन का तर्ज़ अमल है,
जब आसानी आई तो दीन पर अमल करना शुरू कर दिया, मतलब की बात आई, और जब मुश्किल आई तो फिर वहां रुक के फिर दीन पर अमल करना छोड़ दिया। तो ये मुनाफिकिन का तर्ज अमल है या ये यहूदियों का तर्ज अमल है। अल्लाह ने ईमान वालों को हुक्म दिया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ्फा, ए ईमान वालों सलामती में इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। अगर अल्लाह ने पांच नमाजों का हुक्म दिया तो पांच ही पढ़नी है, दो पढ़ के, तीन पढ़ के, चार पढ़ के अल्लाह के हुक्म पर अमल नहीं होगा। जी मैं चार तो पढ़ सकता हूँ, फजर की मुझसे नहीं पढ़ी जाती, फजर की तो मैं 8 बजे ही पढ़ सकता हूँ। भाई आप 8 बजे पढ़ेंगे, अल्लाह ने तो 8 बजे पढ़ने का हुक्म नहीं दिया, अल्लाह ने तो वक्त रखा है। इन सलात कानत अलल मोमिनीन किताबा मौकूता, हाँ अगर एक बंदा इहतमाम करता है कभी उसे तखीर हो जाए, कभी सुस्ती हो जाए, वो एक अलग चीज़ है बिल्कुल। लेकिन जी मैं तो ये नहीं कर सकता, आप क्यों नहीं कर सकते? आप शरीयत आपकी मर्जी के मुताबिक तो नहीं है, शरीयत तो अल्लाह का हुक्म है, जो आपको अच्छा लगता है वो भी करना है और जो मुश्किल लगता है वो भी करना है, हर चीज़ पर अमल करना है, बाकी कमी कोताही अल्लाह माफ़ करने वाले हैं। तो अल्लाह फरमाते हैं कि क्या तुम बास किताब पर ईमान लाते हो और बास के साथ कुफर करते हो? फमा जज़ाउ मन यफ़अलु ज़ालिका मिनकुम इल्ला खिज़्युन फिल हयाति दुनिया, बस नहीं है बदला जो शख्स करे ये तुम में से मगर खिज़्युन फिल हयाति दुनिया, दुनिया की रुसवाई। जो शख्स ये काम करे कि बास शरीयत पर अमल करे, बास को छोड़ दे, तो दुनिया की रुसवाई उसका मुकद्दर होती है, जिस तरह यहूदियों का मुकद्दर हुई जिल्लत और मिस्कीनी। जो शख्स भी ये काम करेगा, यहूदियों की इस रविश पर अमल करेगा, तो जिल्लत और मिस्कीनी उसका मुकद्दर बनेगी दुनिया के अंदर। कोई सजा नहीं है, कोई बदला नहीं है जो भी तुम में से करे ये, मगर दुनिया की रुसवाई, ये तो दुनिया की रुसवाई है। वयौमल क़ियामति युरद्दून इला अशद्दिल अज़ाब, और क़ियामत के दिन बदतरीन अज़ाब मुंतज़िर है, वलियाज़ बिल्लाह। वमा अल्लाहु बिग़ाफ़िलिन अम्मा तअमलून, और नहीं है अल्लाह गाफिल उससे जो तुम अमल करते हो। उलाइक अल्लज़ीन अश्तरौ अल-हयात अद-दुनिया बिल-आखिरा, यही वो लोग हैं जिन्होंने खरीद लिया दुनिया की जिंदगी को आखिरत के बदले। ये जो बास किताब पर अमल करते हैं, बास किताब को छोड़ देते हैं, ये असल में जो चीज़ आसान लगती है, जिससे फ़ायदा होता है, उस पर अमल कर देते हैं, कहते हैं हम तो दीन पर अमल कर रहे हैं। जो मुश्किल लगती है उस पर अमल नहीं करते। तो अल्लाह फरमाते हैं तुम तो दुनियावी मफादात के तहत उस पर अमल कर रहे हो, तुम अल्लाह के लिए अमल नहीं कर रहे, तो तुमने गोया कि आखिरत को बेच दिया दुनिया के बदले। तुम्हारे सामने सिर्फ दुनिया है, जिसके सामने आखिरत है वो हर हुक्म पर अमल करेगा, आसान है मुश्किल दोनों पर अमल करेगा। जिसके सामने आखिरत नहीं है, दुनिया है, वो आसान पर अमल करेगा, मुश्किल को छोड़ देगा। यही वो लोग हैं जिन्होंने दुनिया को, करीबी जिंदगी को खरीद लिया आखिरत के बदले। फला युखफ्फु अन्हुम अल-अज़ाब वला हुम युनसरून, बस नहीं हल्का किया जाएगा इन लोगों से अज़ाब और ना इनकी मदद की जाएगी। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन। شوقا